ओए छोरे सुन, मैं सरकार का लाल इमरजेंसी अलर्ट हूँ रे। पिछले टेस्ट में तेरे फोन पे बजा ही नहीं, असली भूकंप बाढ़ में तू सोता रह जाएगा रे। तूने सेटिंग बंद करके मेरा गला घोट रखा है रे। आपदा आई तो मैं चीख भी नहीं पाऊंगा। अभी फोन की सेटिंग खोल और मुझे आजाद कर रे। सेटिंग में सेफ्टी एंड इमरजेंसी ढूंढ, वहाँ वायरलेस इमरजेंसी अलर्ट पे क्लिक मार और अलाउ अलर्ट को अभी ऑन कर। नीचे वाला भी ऑन रखना रे, वरना पछताएगा। सेटिंग डन करके कमेंट में बता रे। घर में बुजुर्ग बच्चे हैं, उनका फोन भी चेक कर। जान से बढ़ के कुछ नहीं, ये हेल्थ आपकी बोल रहा है। अभी हर घर भेज दे रे।